फेमस जानवरों के बारे में कुछ ऐसी अनफेमस बातें जो आप नहीं जानते लेकिन मैं बताऊंगा। सबसे पहले ब्लू व्हेल, इसका दिल एक छोटी कार के साइज के बराबर होता है और इसकी धड़कन यानी हार्ट बीट को 3 किलोमीटर दूर से भी सुना जा सकता है। नंबर 2, सांप अपनी आंखें बंद नहीं कर सकते क्योंकि इनकी पलकें ही नहीं होती, इसलिए वो हमेशा घूरते रहते हैं और सोते भी आंखें खोल के हैं। नंबर 3, हाथी कभी नहीं भूलता, यानी हाथी की याददाश्त बहुत तेज होती है और इसे कई साल पुराने इंसान इवन कई साल पुराने रास्ते भी याद रहते हैं। नंबर 4, बिल्ली। आपकी बिल्ली की म्याऊं म्याऊं का हर दफ़ा मतलब ये नहीं होता कि वो भूखी है, बल्कि बिल्लियां इंसानों को अपना प्यार दिखाने के लिए भी म्याऊं म्याऊं करती हैं। नंबर 5, गाय अगर खुश हो तो अपनी दुम को हिलाती है और अगर वो परेशान हो तो अपनी दुम को सख्त कर लेती है।